यही चल रहा है बस। और तो कुछ खास बात नहीं किसी से, किसी ने नहीं बोला नहीं। बेटा घर पहुंच गया? हाँ माँ, जस्ट अभी। वो बुआ का फोन आया था मेरे पास, कह रही थी कि तू फोन नहीं उठा रहा था। हाँ करता हूँ मैं। बहुत लोग का आया सुबह से बर्थडे विश करने के लिए, करता हूँ उनको भी। क्या हुआ? तेरा बर्थडे हर साल नवीन प्लान करता था ना? यार मैं, आप ऐसा क्यों सोच रहे हो? कुछ नहीं हुआ है, वैसे मिल जाएगा। बेटा 6 महीने हो गए हैं, पुलिस स्टेशन से कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। वो कुछ भी नहीं है उनके पास। यार मैं नंबर डायल करता हूँ तो बंद आता है। शिल्पा, हाँ मैं हाँ ठीक है, जाओ बाद में बात कर। चलो बाय बाय। We have a description of the terrorists for the first time here on Times Now. They are between 20 and 22 years old. They're wearing t-shirts and jeans. They rented the restaurant off the Trident Hotel. They had machine guns. Alert coming in from Mumbai. Firing has been reported from Mumbai's Kolaba area.